ये 6-6.25 महीने का हुआ है। अभी ट्रेनिंग वगैरह इसका जारी है। ये मात्र 6.25 महीने का। 6.25 महीने का है। अभी ये कितना हाइट होगा इसका? अभी ये करीब 6-7 इंच और बढ़ेगा। अभी ये 7 इंच कमर तक लगभग आ गया है और ऐसे खड़ा होता है तो पूरा मेरे माथे तक पहुंच जाता है। और हम दावे के साथ कह सकते हैं, पूरे भारत का तो बात नहीं करेंगे, लेकिन पूरे बिहार का सबसे ऊंचा ग्रेट डेन होने वाला है। ये अभी ही लगभग मैक्सिमम हाइट पहुंच गया है जो बिहार में और सब ग्रेट डेन्स हैं, लेकिन बड़े होने के बाद ये सबसे ज़्यादा हाइट का ग्रेट डेन रहेगा, ऐसा हम सबको लगता है, क्योंकि अभी मात्र ये 6.25 महीने। इसको मंगाए आप कहाँ से? हम थाईलैंड से इंपोर्ट करवाए।